Rajesh Vedi presents. तुम इस बात पे नाराज हो गए थे कि कब, कहां और कैसे बोलना है। तुम इस बात पे नाराज हो गए थे कि कब, कहां और कैसे बोलना है। आओ इस बात पर सुलह कर लें कि हम बोल क्यों रहे थे। आओ इस बात पर सुलह कर लें कि हम बोल क्यों रहे थे। आप सबको प्रणाम। कि तेरे बगैर मनाई जब होली तो यूं लगा, तेरे बगैर मनाई जब होली तो यूं लगा कि ये त्योहार सिर्फ रंगों का नहीं, भीगी पलकों का भी है। बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। तेरे बगैर मनाई जब होली तो यूं लगा कि ये त्योहार सिर्फ रंगों का नहीं, भीगी पलकों का भी है। और एक है कि अस्वीकृति में सिर हिलाने वाले लोग, कि स्वीकृति में सिर हिलाने वाले लोग, स्वीकृति में सिर हिलाने वाले लोग धीरे धीरे जीभ हिलाना भी भूल जाते हैं। धीरे धीरे जीभ हिलाना भी भूल जाते हैं। मैंने ये कविता इसलिए पढ़ रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि होली का ये भी एक रंग है कि इस शहर की सबसे बुद्धिजीवी लोगों के बीच में अगर अच्छी बात की जाए तो वो भी एक होली का रंग है। और ये सौभाग्य है कि हम उस मंच पे खड़े हैं जिस मंच की एक गरिमा है। होली की भी एक गरिमा है। तो उसी के संदर्भ में मैं ये कविता पढ़ रहा हूं। और एक है कि उस दिन, बहुत मासूम कविता है भाई जी, पीछे हमारे आसाराम भाई साहब बैठे हैं, कि उस दिन संतरे वाली गोली बहुत मीठी लगी थी। अच्छा, उस दिन संतरे वाली गोली बहुत मीठी लगी थी जब तुमने आधी चूस कर मुझे दी थी। मासूम कविता है। उस दिन संतरे वाली गोली बहुत मीठी लगी थी जब तुमने आधी चूस कर मुझे दी थी। तब मैंने पहली बार जाना था कि प्यार सिर्फ गीला ही नहीं, मीठा भी होता है। उस दिन मैंने पहली बार जाना था कि प्यार सिर्फ गीला ही नहीं, मीठा भी होता है। उस दिन संतरे वाली गोली। और एक और सिरे की बात कह रहा हूं कि अच्छे थे जब तक दूर थे तुमसे। अच्छे थे जब तक दूर थे तुमसे, जिस दिन से तेरे पास आए हैं दूर होते जा रहे हैं। अच्छे थे जब तक दूर थे तुमसे, जिस दिन से तेरे पास आए हैं दूर होते जा रहे हैं। और एक और बारीक सी कविता के एक अन कही रह जाती है सदा। बेचैनियां देखिए साहब, इसमें व्यंग प्रेम सब कुछ बसेगा कि एक अन कही सी रह जाती है सदा। मैं रोने की कोशिश में हंसता हूं और तुम हंसने की कोशिश में रोते हो। एक अन कही सी रह जाती है सदा कि मैं रोने की कोशिश में हंसता हूं और तुम हंसने की कोशिश में रोते हो। एक कविता मैं समझ रहा हूं कि मैंने जीवन में जो कुछ भी लिखा है उसमें इस कविता पे मेरा मन आता है साहब, इसलिए मैं ये पढ़ रहा हूं कि गणतंत्र की ठिठुरन अब बीतने लगी है। गणतंत्र की ठिठुरन अब बीतने लगी है। गणतंत्र की ठिठुरन व्यंग्य की भी भाषा है कि अब बीतने लगी है। लाल होने लगी है सूरज की हथेलियां। गणतंत्र की ठिठुरन
सुदन साहब अब बीतने लगी है और लाल होने लगी है सूरज की हथेलियां। और जो गांव से आए हुए लोग हैं वो जानते हैं कि बैलों ने झटक दिए हैं कांधे, बैलों ने झटक दिए हैं कांधे और किसानों के सपनों में उड़ने लगी है तितलियां। किसानों के सपनों में उड़ने लगी है तितलियां और गणतंत्र की ठिठुरन अब बीतने लगी है। तिरंगे को हाथों में थामे भंवरे गा रहे हैं आरती, तिरंगे को हाथों में थामे भंवरे गा रहे हैं आरती और गौरैया के झुंड पेड़ों पर दे रहे हैं अजान। ये भारत है साहब, ये भारत है कि तिरंगे को हाथों में थाम भंवरे गा रहे हैं आरती और गौरैया के झुंड पेड़ों पर बैठे दे रहे हैं अजान। माता गुजरी के बूहे पर बैठी मैना, माता गुजरी के बूहे पर बैठी मैना आने जाने वालों को बोल रही है सत श्री अकाल। माता गुजरी के बूहे पर बैठी मैना आने जाने वालों को बोल रही है सत श्री अकाल। करुणा और प्रेम की मावट से महक उठी है धरती, करुणा और प्रेम की मावट से महक उठी है धरती। अब तो परतंत्रता के पत्ते भी झड़ने लगे हैं, अब तो परतंत्रता के पत्ते भी झड़ने लगे हैं, फूटने लगी है गणतंत्र की कोमल कौंपलें। अधिक दिनों तक कैद में कहाँ रहता है बसंत, बहुत अच्छे। अधिक दिनों तक कैद में कहाँ रहता है बसंत, उसे तो लौट कर आना ही होता है खून और पसीने की पुकार को सुनकर, उसे तो लौट कर आना है खून और पसीने की पुकार को सुनकर। गणतंत्र की ठिठुरन अब बीतने लगी है, अब बीतने लगी। बहुत अच्छे।